देहात से आया हूँ, देहात से, इसलिए रस्टिक चीज़ें अच्छी लगती हैं। ये अच्छा दिखा यार, इधर से अंदर आ जाए। कैसा लग रहा है? अच्छा, लुक एट दिस, ये सब अपने हाथ से करवा रहा हूँ बैठ के पास। सो लवली इट इज। सोचता रहता, दिमाग चलता रहता है। आप कैसे हैं? ठीक हैं? लव यू।